तो इतनी ज़्यादा गर्मी है भाई, और ऊपर से ऐसी कंडीशन का एसी चलाओगे तो भाई वो कूलिंग कैसे करेगा, एक बार बताओ। पूरा चौक हो रहा है एसी, ना तो ये खुल के चल पाएगा ना खुल के कूलिंग कर पाएगा। और फिर बोलते हैं कि भाई एसी फट गया, क्योंकि आजकल क्वालिटी इतनी हल्की आ रही है एक तो, ऊपर से उसकी मेंटेनेंस अच्छे से नहीं हो पाती। ये कंडीशन देखो एसी की। तो भाई अपने एसी को चेक करते रहा करो, 10-15 दिन में फिल्टर साफ करते रहा करो, और सर्विस की ज़रूरत हो, अगर आपका एसी ऐसा हो रहा है तो उसको सर्विस करवा लिया करो मेरे भाई। कोई फ़ायदा नहीं है, नुकसान हो जाएगा बड़ा। आजकल 1 सेकंड में कुछ भी हो जाता है भाई, उसके बाद किसी के हाथ में कुछ नहीं होता, सब खत्म हो जाता है। तो भाई ध्यान रखा करो।